क्या आपने कभी किसी कुत्ते को दूसरे कुत्ते का नितंब सूंघते देखा है? ठीक है, अगर आप मेरे जैसे हैं तो आपने शायद सोचा होगा कि ऐसा सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि कुत्ते बुरे होते हैं और गंध का आनंद लेते हैं, लेकिन जाहिर तौर पर ये सच नहीं है। आप देखिए, कुत्तों में ये विशेष ग्रंथियां होती हैं जो फेरोमोन उत्सर्जित करती हैं, जिनमें एक विशिष्ट कुत्ते के बारे में जानकारी होती है। हम कुत्ते की उम्र, लिंग और यहाँ तक कि उनकी वर्तमान मनोदशा जैसी जानकारी पर बात कर रहे हैं और वो सारा डेटा इन फेरोमोन में संग्रहित होता है। यही असली कारण है कि कुत्ते एक दूसरे के नितंबों को सूंघते हैं।